बदलते मौसम के कारण अक्सर कई हेल्थ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में कई बार सर्दी या खांसी की समस्या भी हो जाती है। इस दौरान गले में खराश सबसे आम लक्षणों में से एक है। सूखी खांसी आमतौर पर तब होती है जब कफ नहीं बनता है। ये आमतौर पर सर्दी और फ्लू जैसे वायरल संक्रमण के कारण होता है। ये एलर्जी या गले में जलन के कारण भी हो सकता है। साथ ही जब सूखा गला लंबे समय तक बना रहता है तो ये चबाने और निगलने में भी कठिनाई पैदा कर सकता है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे सूखी खांसी से राहत पाने के कुछ घरेलू उपाय, जिन्हें आप अगर इस्तेमाल करेंगे तो आपको ज़रूर लाभ होगा। आइए जानते हैं सूखी खांसी से राहत पाने के लिए घरेलू उपाय। तुलसी और शहद। तुलसी और शहद लंबे समय से आयुर्वेदिक औषधि का हिस्सा रहे हैं। सूखे गले के लिए आप तुलसी और शहद की चाय बना सकते हैं। शहद के एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण कई स्वास्थ्य समस्याओं को रोकने में मदद करते हैं, जबकि तुलसी लंबे समय से अपनी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के लिए जानी जाती रही है। हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध खांसी के लिए फ़ायदेमंद है। इसके अलावा हल्दी को आहार में शामिल करने पर इम्यूनिटी बढ़ाने और बीमारी से बचाने के लिए जाना जाता है। अगर आपको सूखी खांसी है तो आप 1 गिलास गर्म हल्दी वाले दूध का सेवन कर सकते हैं। ये आपके गले को आराम देने का काम करेगा। मुलेठी। आयुर्वेदिक जड़ी बूटी मुलेठी का इस्तेमाल रेस्पिरेटरी और इंटेस्टाइन की समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता है। गले की स्वेलिंग, इन्फेक्शन, खराश, गला बैठने पर मुलेठी का एक टुकड़ा लेकर मुंह में रखें। इससे गले की दिक्कतों से राहत मिलेगी। नमक का पानी। ये गले में खराश के इलाज के लिए सबसे इफ़ेक्टिव तरीकों में से एक है। तुरंत परिणाम के लिए गर्म पानी में नमक मिलाएं और दिन में कम से कम 2 बार गरारे करें। मेथी दाना। मेथी के बीज अपनी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों के लिए जाने जाते हैं। ये कई प्रकार की स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं, विशेष रूप से गले की समस्याओं को रोकने में मदद करते हैं। इसके लिए थोड़े से पानी में मेथी के कुछ बीज डालें और इसे तब तक पकने दें जब तक कि ये अलग रंग का ना हो जाए। पक जाने के बाद इसे आंच से उतार लें और ठंडा होने दें। परिणाम के लिए इस काढ़े से जल्दी इसमें कम से कम 2 बार गरारे करें। घी। घी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होने के साथ साथ गले को नम रखने की क्षमता भी होती है। देसी घी में काली मिर्च पाउडर को मिलाकर सेवन आप कर सकते हैं। इसे खाने के बाद पानी ना पिएं। अगर आप ये कुछ उपायों को अपनाएंगे तो आपको सूखी खांसी से ज़रूर छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी दी हुई ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहें हमारा चैनल बीइंग हेल्दी विद काजल।